बट जो लोग कहते हैं कि नेपाल बना देंगे, उसको नहीं, क्या बोलते बिल्कुल नहीं बनाएंगे। क्यों बनाएंगे नेपाल? हम भारत है हमारा, हिंदुस्तान है हमारा, इतने अच्छे बच्चे हमारे, हम क्यों नेपाल बनाएंगे? नेपाल बिल्कुल नहीं बनाएंगे। डेमोक्रेटिक कंट्री है, डेमोक्रेटिक रहेगी। ये इन बच्चों की नारे नहीं है क्या नेपाल बनाएंगे इसको? अरे नहीं है बच्चों की, पता नहीं नेशनल मीडिया क्या दिखा रहा है टीवी पे, नेपाल बना देंगे। नहीं है इन बच्चों की। ये आए हैं अपने एजुकेशन की प्रॉब्लम लेके भाई। सरकार को सीधा बच्चों से वार्तालाप करके एजुकेशन की प्रॉब्लम सॉल्व करना है। नेपाल नहीं बनाना है। भारत हमारा भारत रहेगा। भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे प्यारा देश हमारा है भाई। अगर उसके अंदर कोई पॉलिटिकल पार्टी है जो अच्छा नहीं कर रही, कोई गवर्नमेंट अच्छा नहीं कर रही है, तो वो एक पार्ट है हमारे देश का, और उसका डेमोक्रेटिक तरीके से जब ताकत आएगी तो डील किया जा सकता है। बिल्कुल उसका तरीका होगा, इलेक्शन में दिखेगा।